गाइस देखो। ओ नो, ये क्या है? अरे जलपरी को तो सांप ने पकड़ लिया है। ओहो, देखो नो, ये क्या हो गया है जलपरी के साथ? ओहो, ये तो बहुत ही जहरीली सांप है। ये बहुत ही गंदा सांप है। देखो देखो, जलपरी को कितना बुरी तरीके से फंस के रखा हुआ है। देखो ये बेबी लोग भी डर गया है। ओहो, अरे ओ नो, क्या करना पड़ेगा? देखो देखो, इस जहरीली सांप को तो हटाना पड़ेगा। ये तो बहुत ही जहरीली सांप है। देखो बेबी को पकड़ के रखा है। और हल्क कहाँ गया है? देखो हल्क को बुलाओ। और देखो और एक बेबी है, ये भी बहुत ही डरी हुई है। और हल्क, हल्क तुम कहाँ थे? आ जाओ, जल्दी आ जाओ। और इस बेबी लोगों को रक्षा करो और इस सांप को मारो। मारो, जहरीली सांप को मारो मारो मारो। और मारो और मारो और मारो। बहुत ही वो गंदा सांप है, बहुत ही गंदा है। मारो और मारो और मारो। इसको मार के जंगल में भेजना पड़ेगा। ये बहुत ही नालायक सांप है। और हाल तुम बहुत ही अच्छे हो। और इस सांप को मैंने बाहर बेबी के पास से हटा लिया हूँ। देखो कितना गंदा है। मारो हल्क, और मारो और मारो और मारो। डिश, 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 डिश। मारो मारो। ये बहुत ही गंदा सांप है। हल्क तुम यहाँ पर बैठ जाओ और बेबी लोगों को ख्याल करो, ठीक है? जलपरी को भी ख्याल करो। ये कितना डर गई थी। देखो देखो देखो, बहुत ही गंदा सांप था। हल्क तुम यहाँ पर रहो, तुम तीनों बहुत ही अच्छे दोस्त हो, ठीक है? और जलपरी तुम भी यहाँ पर बैठ जाओ, ठीक है? और इस घर पे अंदर बैठ जाओ, क्योंकि अगर घर में रहोगे तो तुम सेफ रहोगे, ठीक है? ओह, कितना डरी हुई थी। देखो देखो, जलपरी को बचा लिया हल्क ने। हल्क तुम इस घर के बाहर बैठो, ठीक है? ये बहुत ही घर अच्छा है, बहुत ही अच्छा घर है। देखो कितना सुंदर घर है। हल्क तुम बैठो, ठीक है? बहुत ही अच्छी तरह से ख्याल रखना जलपरी को। बहुत तुम बहुत अच्छे हो और काम पे बहुत फास्ट आ जाते हो। बहुत अच्छे हो तुम। बहुत जलपरी तुम रहना, ठीक है, हल्के साथ। ओ नो, ये क्या है? अरे देखो, ये तो बेबी लोगों को सांप ने घेर लिया है। कितना गंदा सांप है, देखो जहरीली सांप है। और एक बेबी है, उन मम्मी के पास आ गई है डर के। देखो, ओहो, क्या किया जाए? देखो देखो बच्चों, देखो चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर लो। देखो इस सांप को तो हटाना पड़ेगा। ये तो बहुत ही नालायक सांप है। हल्क तुम आ गए हो, इस सांप को मारो और जंगल में भेजना पड़ेगा। बहुत ही गंदा सांप है। इसको मारो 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 और मारो और मारो और मारो। इसको मारना पड़ेगा, बहुत ही गंदा सांप है। मारो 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 और मारो और मारो। हल्क तुम यहाँ पर बैठ जाओ और बेबी लोगों को ख्याल रखना। देखो कितना डरी हुई थी। और इसको और मारना पड़ेगा, इसको मार के जंगल में छोड़ना पड़ेगा। हल्क तुम इस बेबी लोगों को ख्याल रखना, क्योंकि ये बहुत ही जहरीली सांप था। इसको मार के भगाते हैं, इसको जंगल में छोड़ के आते हैं। और तुम बहुत ही अच्छे तीनों दोस्त हो, ठीक है? हाल की इन लोगों का ख्याल रखना। देखो ये बेबी मम्मी के पास कितना अच्छा है। और इस सांप को तो जंगल में छोड़ना पड़ेगा, ठीक है? और इसलिए गाड़ी को बुलाते हैं। गाड़ी आ जाओ आ जाओ आ जाओ और आ जाओ। ये देखो सांप को इसके ऊपर चरा लिया हो और जंगल में लेकर चले जाते, जंगल में छोड़ के आते हैं। ये बहुत ही गंदा सांप था। चलो चलो जाओ जाओ जाओ। और तुम तीनों बहुत ही तो अच्छे दोस्त हो। और तुम तीनों को बहुत ही अच्छे। अरे ये क्या है? ये तो डरेमन है। वाह डरेमन, तुम तो बहुत ही अच्छे हो। ढोलक बजाओ, टिंग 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 टिंग। ढोलक बजाओ ढोलक बजाओ डोरेमन। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया। ओहो डोरेमोन कितना खेला। देखो देखो बहुत अच्छा है। डोरेमोन तुम तो बहुत ही अच्छे हो। ये देखो ये क्या है? ये तो कार है, ये डोरेमोन का कार है। वाह बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा है। वाह, और देखो ये क्या है? ये तो गान है। और कोई अगर बेबी लोगों को दिक्कत करेगा तो इस बंदूक से मार दूंगा। ढू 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 ढू। ये बहुत ही अच्छे गान है। और देखो कितना सुंदर है बेबी। वाओ कितना सुंदर बेबी है। देखो बेबी दूध पी रही है। बहुत अच्छा है। ओ नो, ये क्या है? ये तो ब्लैक स्पाइडरमैन है। ओ नो, ये क्या है? ये तो रेड स्पाइडरमैन है। ओ देखो रेबिट है। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा है। ओहो ये देखो, और एक बेबी है। वाह कितना सुंदर लग रहा है। देखो बहुत बढ़िया है। और इसको अभी खोल लेते हैं, ठीक है? खोल के इसको थोड़ा साइड कर देते हैं, देखिए, ठीक है? वाह ये देखो, ये तो
पिंक कलर का है और ये देखो स्काई ब्लू कलर का है। वाव, ये देखो ये तो येलो कलर का है, इसको यहाँ पर रख देते हैं। ये देखो ये तो थोड़ा ग्रीन टाइप कलर का है और लास्ट में और देखो ये क्या है, ये तो रेड कलर का है। देखो कितना मस्त लग रहा है। वाह बहुत बढ़िया है और इसको यहाँ पर रख देते हैं। ये येलो कलर का बेबी बहुत अच्छा लग रहा है। देखो देखो देखो, ये तो कंगारू है। ओहो ये क्या है, ये तो स्पाइडरमैन टाइप का एक है। वाह वाह देखो बेबी, बेबी घर के अंदर है, बेबी को बहुत ही अच्छा लग रही है। वाह बहुत बढ़िया है बेबी, तुम घर पर रहो और तुमको रक्षा करने के लिए स्पाइडरमैन है। देखो कितना सारा स्पाइडरमैन है और देखो डोरेमोन है। वाह बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया।